क्या बारिश का सीज़न आ गया? क्या हमें खांसी हुई? हाँ हुई। क्या हमें सर्दी हुई? हाँ हुई। क्या हमारे नोज़ ब्लॉक हुए? हाँ हुए। हमने क्या किया? हमने स्टीम लिया। हमने नाज़ल स्प्रे डाले, सेनाइल स्प्रे। और हमने हनी पिया, थोड़ा सा हनी, थोड़ा थोड़ा हनी। और फिर हम मस्टर्ड ऑयल से हमने मसाज लिया और फिर हम ठीक हो गए।